Hey guys, welcome back to the channel and आज हम बनाने वाले हैं एक बहुत ही awesome सा build proper cable management and RGB के साथ. So आपको याद ही होगा that I bought this beautiful Antec DF500 RGB. ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है Antec से, बस ये है कि मुझे ये कैबिनेट थोड़ा पसंद आया तो मैंने इसे खरीद लिया. And we're gonna use these components. GPU, motherboard and everything is here. So मैं पहले बता देता हूँ कि हम लोग क्या क्या यूज करने वाले हैं and then we're gonna start the build. Got my Beast RX 570 4GB from Power Color. Got Gigabyte Z370 D3H and Core i3 8100. And for the RAM, I'm using Xeon 8GB DDR4 2400 MHz currently. And for my storage, I'm using Seagate Fire CUDA 1TB solid state hybrid hard disk. And for my boot drive, I am using an ADATA 480GB SU650 SSD. And for the cabinet, I'm going to use Antec DF500 RGB, which looks fantastic and got side tempered glass, which looks epic to me. And to power things up, I'm going to use my Corsair VS450, which is fairly silent and got long cables for better cable management. And this was my old cabinet. ये मैंने 2005 में लिया था लास्ट एंड हाईटेक है काफ़ी, टेम्परेचर सेंसर भी है एंड तीन फैंस हैं इसके अंदर. सो गाइस, लेट्स गेट स्टार्टेड. ऑल डन यू गाइज. प्रॉपर बिल्ड एक मॉडर्न CPU कैबिनेट के अंदर ये मेरा लाइफ का फर्स्ट टाइम है. सो दैट इज़ वाई इट टुक मी, मेरे ख्याल से 1 घंटे से ऊपर लग गया. बट आई थिंक इट इज़ लुकिंग वेरी वेरी प्रीटी. बस इसमें एक काम और रह गया है कि एक RGB स्ट्रिप डालनी है. एंड एक्चुअली मैंने इसके अंदर कुछ चेंजेस किए हैं. तो जैसे कि इसके साथ हमें ये वायर्स वगैरह भी आ रखी थी.
फ़ैन को चलाने के लिए ये तीनों फैंस को इसी पे कनेक्ट करके 2 पिन पे एंड चला दो मोलेक्स कनेक्टर से, जो कि मैंने नहीं किया क्योंकि मेरे मदरबोर्ड के अंदर 3 सिस्टम फैन चलाने के लिए जगह दे रखी है, तो वी डोंट नीड दैट। एंड ये चीज़ है, एक RGB हेडर इसके अंदर पीछे दे रखा है लाइट लगाने के लिए, तीनों फैंस के अंदर सेपरेट दे रखी है, बट वो भी मैंने नहीं किया क्योंकि इसकी फैंस आपस में कनेक्ट हो जाते हैं RGB जो है उनका, एंड वो मैंने दे दिया है नीचे क्योंकि मेरे मदरबोर्ड में एक RGB हेडर भी है। सो बातें बहुत हो गई, वेल्ड हो गया, थोड़ा वीडियो शायद लंबा हो जाएगा, तो एक काम करते हैं, हम इसे चालू करके देखते हैं क्योंकि फैंस भी मैंने लगाए हैं। फैंस एक्चुअली इसके 3 पिन है, मेरे बोर्ड में 4 पिन कनेक्टर है, तो देखते हैं। आई थिंक उसका टेम्परेचर सेंसर नहीं होता उसके अंदर, बाकी RPM कंट्रोल हो जाएगा एंड 2 पॉइंट पे वो पावर ले लेगा। सो एंड ये जो टॉप पे RGB का स्विच दे रखा था, क्योंकि जब मैं कंट्रोलर ही यूज़ नहीं कर रहा था उसका तो फ़ायदा नहीं बनता ना, सो इस स्विच को मैंने दे दिया है रीसेट बटन के लिए, क्योंकि इसमें रीसेट बटन नहीं आता। सो गाइस, दिस LED strip I'm gonna use, it's 5050 SMD chips and got a 4-pin RGB connector, so let me connect it with the motherboard. Oh wow, it is working and it is color cycling as जैसे फैंस कर रहे थे। सो RGB Fusion के अंदर और कोई मोड शायद नहीं आया, nope. Doesn't matter whichever version I try guys, कोई 2 मोड मुझे इसमें मिले। ये देखो मैंने कितने सारे सॉफ्टवेयर डाउनलोड किए RGB Fusion के, सारे अलग अलग वर्जन्स, बट नो लक। सो आई एम गोना यूज दीज वायर्स जो कि Antec के हार्डवेयर कंट्रोल के लिए हैं, मोलेक्स कनेक्टर एंड सम वायर्स। सो ये है RGB कंट्रोलर, सो लेट मी जस्ट कनेक्ट द वायर्स टू दिस एंड पावर केबल मोलेक्स कनेक्टर में, तो जिससे कि जो हार्डवेयर बटन है मैं वो यूज़ कर पाऊँगा, उसे रीसेट हट से हटा के इसके अंदर जोड़ना है। So there we go, and now I'm gonna install this RGB LED strip। यहाँ से शुरू करके इसे बाहर के एंड तक लेके जाऊँगा, देखना कितनी बढ़िया लगेगी। यहाँ से डाला इसे, एक होल है यहाँ पर, शायद फ़ैन लगाऊंगा तब शायद दिक्कत आ जाए, बट अभी के लिए तो हम इसे कनेक्ट कर ही सकते हैं ना। एंड यहाँ से शुरू करी, यहाँ से ऊपर, यहाँ से फिर ये बाहर निकल गई, देन ये बॉटम पे गई एंड यहाँ तक ले आया, एंड आई एम गोना कट इट राइट हियर। So guys, this is it. This is the moment of truth. सारी वायर्स हमने लगा दी हैं. Now just need to press that power button and gonna see the LEDs. क्योंकि वो सॉफ्टवेयर जो गीगाबाइट का है RGB Fusion, that sucks big time. So अब देखते हैं Antec का जो हार्डवेयर कंट्रोल है वो कैसा है. So shall we press the button guys? There you have it guys, in this beauty. It's looking fantastic, right? So I hope you guys like the entire build. कैसा लगा था build and ये कैसा लग रहा है मुझे ये डेफिनेटली बताना है आप लोगों ने कमेंट सेक्शन के अंदर, ओके? एंड गाइस अगर आप नए हो मेरे चैनल पे, तो इस चैनल पे DIY रिलेटेड बहुत कुछ होता रहता है, मोस्टली रिलेटेड टू कार्स, सो एक बारी नज़र घुमा लेना। एंड अगर आपको कुछ भी पसंद आता है तो प्लीज़ डू कंसिडर सब्सक्राइबिंग एंड प्लीज़ डू गाइस शेयर द चैनल वेयर एवर यू कैन। सो गाइस फिर मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। आई होप यू लाइक दिस वन एंड जो भी वीडियो पसंद आता है उस पर लाइक जरूर कर दिया करो, ठीक है? फिर गाइस मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। बाय, टेक केयर, सी या, हैव फन।